हेलो गाइज, आज अपने एवरेज का एक क्वेश्चन की बात करेंगे जो मैंने समझा दिया था, क्लास रुक की थी सर। तो एक कक्षा की 5 लड़कियों का वजन ये 49 kg, 42 kg, 61 kg और 55 kg, 58 kg। तो 5 लड़कियों का औसत वजन में ज्ञात करना है दोस्तों। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे करा, ये बेसिक मेथड है क्योंकि पहले इनको जोड़ के और पाँचों को जोड़ के इसमें 5 का भाग लगा देते थे, तो इसमें अपने क्या है आंसर आ जाता था। यस, पास सही है, कर भी सकते हैं, लेकिन अब देखना आगे क्या होता है। तो दोस्तों अब इसको दूसरा मेथड से करेंगे अपन। तो 49, 42 और 61 और 55 और 58, इनका एवरेज निकालना है। तो इनका एवरेज निकालेंगे तो अपने 50 मान लेंगे, इनकी जो पास में संख्या होगी जिनको मान लेंगे। तो अभी इनमें से घटाएंगे दोस्तों, इससे कंपेयर करेंगे, पाँचों को कंपेयर करेंगे। तो इसमें इसमें -1 आएगा और इसमें -8 आएगा, इसके प्लस में 11 आएंगे और इसके प्लस में 5 आएंगे और इसके प्लस में 8 आएंगे। तो दोस्तों अभी इन प्लस प्लस वालों को जोड़ लेंगे, माइनस माइनस वालों को जोड़ लेंगे। जोड़ने के बाद इधर से माइनस और इनका डिफरेंस कितना आएगा, इसका प्लस का 15 आएगा। 15 आएगा, प्लस का 15 आएगा, तो 5 + 15 15 आएगा। अभी ये 3 आया, तो 3 ये 50 में जोड़ देंगे तो अपना आंसर कितना आ जाएगा, 53, जो कि एग्ज़ाम में ये जो कि ऑप्शन में ए नंबर का ऑप्शन में ए नंबर का ऑप्शन में दे रखा है। तो दोस्तों अपने समझ सकते हैं। अब इसका वो प्रॉफिट क्या है अपने, तो इसका प्रॉफिट है, जैसे कि ये सेकंड क्वेश्चन है, ये सेकंड क्वेश्चन। अब इसमें देख कितनी बड़ी संख्या आ गई और इसमें तो और भारी संख्या आ गई। अब आपको ये करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो ये इसमें ऐसे एवरेज मान के आसानी से कर सकते हैं, जिसलिए हम बेसिक मेथड इस छोटे पे तो जिसकी कम संख्या होगी उस पर तो काम कर जाएगा, ऐसी संख्या पे तो, लेकिन ऐसी संख्याओं पे काम नहीं करेगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और मैं आपके लिए ऐसे वीडियो लाता रहूँगा।